अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? सोदा ठीक हो? खैर है, खैरियत है। ये जी वीडियो लैके आए हैं ये जियां तोतें दी थोड़े वास्ते बई जड़े तुसां बड़े ही कम तक्के हुए हो। ठीक है जी, सिरे ते पग्गां ते बिल्कुल लम्मे पूछो तुसी तकने पे हो मुनीब भाई चैनल ते मेरा नाम है जी अदीब नवाज। हमेशा की तरह बड़ी खूबसूरत ते बड़ी प्यारी वीडियो लैके आए हैं। परिंदे दी वीडियो तकाने इस चैनल पे ते हर रोज़ अजीबो गरीब परिंदे की वीडियो अपने नाजरीन वास्ते असी लैके आने। तो अज ये तोतें की आँदी बई तुसी जे परिंदे तो शौक है तो तक के हैरान हो वैसो। ठीक है जी, उस तो पहले जिन्ना बंदियां साड़ा चैनल सबसक्राइब नहीं किया ज़रा सबसक्राइब करो, नाल बैल आइकन भी दबाओ ताकि ये जियां मज़ेदार वीडियो थोड़े तक वो आनियां रहन। ऐ चेक करो जी पग्गां वाले तोते, अल्लाह की कुदरत तको भाई सौ राह पैरट भी तकैने, आस्ट्रेलियन पैरट भी तकैने, होर भी सौ तोतें किस्म तकैने। इन्हां दियां बहुत इकसाम हैं, लेकिन ऐ जी किस्म है जी बड़ी सोहनी ते बड़ी ओपरी जी नस्ल है इन्हां तोतें की। कोई वाइट कलर के तोते हैं जो थोड़े सामने नज़र आ रहे हैं, चोंज पा के अगां कदी किदे कदी किदे। ते इन्हां विच एक चिट्टा जिहा सो नज़र पे आना, गेंद जी कोई भी गेंद जी नज़र आनी पई जी। वो गेंद इन्हां दे वास्ते बड़ी शैल है। ते अमूमन आस्ट्रेलियन पैरट जोड़े होने उन्होंने भी खाने पे भी नहीं। ये इन्हां दी जड़ा कैल्शियम का पाउडर असां आख्या दा ना, ये खैने रौन ते जड़ा ना ब्रीडिंग ज्यादा करे सोन, अंडे बच्चे खुले दे सोन। जितना तुसी इन्हां ये पाउडर पैसो ना जी इतनी इन्हां दी ब्रीडिंग ज्यादा होनी। जितने खैसोन इन्हां दे अंडे चंगे बनसन व चंगे बच्चे करसन, फिर वो अंडे खराब नहीं करन लगे। ठीक हो गया जी। तो ये जोड़े खास करके शौकीन बंदे वो गल जानने तो ये जिस टाइम इन्हों की ब्रीडिंग करानी वास्ते कैल्शियम का पाउडर हो ना लाजमी सुआ इस्तेमाल करना पौसी, क्योंकि क्या ने भाई बंदा शौक करे तो बात पूरा पूरा करे, अद्धा ना करे। ठीक है, जिस परिंदे की जड़ी खुराक है वो बातें ही नहीं करना भाई, सिर्फ दाने पाने, कोई चीज़ां सिर्फ दाने ते जिंदा रहनियां। तो तुसी दाने पैसो तमिए टिके सुन जड़ा ना कुछ बाश टिके सुन, लेकिन इन्होंने पैदाइश करानी न तो फिर ये जड़े नाल चोचले ने सो नाल लाजमी करने पौसो। ठीक हो गया जी। ए नाल आस्ट्रेलियन पैरट भी थोड़ी चेक कर गिनो, ये भी नाल दूए खाने चो। मैं आख्या चलो ये भी सो नज़र मरा छुड़ा तक उत्ते बकायदा डोलियां लगियां पईयां ते डोलियां में जड़ा न जिथे इन्हां अंडे बच्चे देने। ऐ चेक किया ने इन्हां दे विच कि चिट्टा चिट्टा पिया वा किसान कैल्शियम का पाउडर। ये गेंद जी बनी हुई सी सो लभसी दुकानों पर 50 रुपए की मिलवे नहीं, कोई इतनी महंगी को नहीं। ये आने सो तो थोड़ी ब्रीडिंग बेदाशी उसी सुहा जड़ा ना इसका फिर फायदा उसी। वीडियो तकने का बहुत बहुत शुक्रिया थोड़ा। जे वीडियो आई साड़ी पसंद तो ज़रा लाइक कर दो, तो जे बहुत ज़्यादा पसंद आई तो कमेंट भी करो भाई कितों तुम साड़ी वीडियो तकने पे हो। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया।